आज हुआ ऐसा कि कोई भी सोच में पड़ जाए। तो सुबह के 7 बज रहे थे और मैं सोकर उठा ही था, मेरे कानों में टिप टिप की आवाज़ आ रही थी। तो मैं सोचता हूँ कि बाहर ऐसा क्या हो रहा है। तो मैं जल्दी से उठकर बाहर की ओर देखता हूँ कि बाहर तो बारिश हो रही थी और मुझे थोड़ी देर विश्वास नहीं होता कि ऐसा भी हो सकता है। ये तो वही बात होगी, बिना मौसम की बारिश। मैं सोकर उठा ही था और मुझे ठंड भी लगने लग जाती है। तो मैं अपने देसी गाँव का जुगाड़ अपना लेता हूँ। फिर इतने में पापा बोलते हैं कि जा मछली चारों पड़ करा, लेकिन मैं नहीं जाना चाहता था। फिर मम्मी ने बोल दिया फिर क्या, मैं तो अपनी बाड़ी चाबी लेकर चला जाता हूँ और चारा मेरे पापा जी लेकर चले जाते हैं। और मैं बाड़ी में आकर देखता हूँ कि यहाँ तो पानी और कीचड़ हो रखा था। और फिर चारा डालने के बाद मैं घर आकर देखता हूँ कटोरी में थोड़े पतासे पड़े हुए थे और उसमें से एक पतासा मैं खा लेता हूँ। और फिर थोड़ी देर बाद मैं बारिश का मजे लेते हुए और ठंडी हवा का आनंद लेते हुए मैं मजे से खाना खा लेता हूँ।